पाकिस्तानियों को खराज तहसीन यहाँ से ऑस्ट्रेलिया से तो आप लोगों ने बहुत अच्छा किया वी आर वेरी हैप्पी मैं कैनेडियन um, भी हूँ तो मैंने नजर साहब को कहा कि आप मुझे बीच में शामिल कर रहे हैं मुझे, बहुत अच्छा मुझे, मुझे आ रहे हैं आप लोगों को देख के आप लोगों के पैशन को देख के पाकिस्तानी कितने पे वतन है हम अपने मुल्क के लिए क्या हैं मैं मुझे टीयर्स आ रहे हैं मुझे रोना आ रहा है आप लोगों को देख कर इमोशन इतने हाई है और आ, मतलब कि मैं ये मुझे मुझे समझ नहीं आ रही कि इस मुल्क का क्या हो गया है मतलब कि इतना प्यारा ये वतन अल्लाह की हर नेमत इसको इसके पास अल्लाह ताला ने हर नेमत ना की है पाकिस्तान को जी, पाकिस्तान में किसी चीज की कमी नहीं है पाकिस्तान एक इतना तरक्की याफ्ता मॉडर्न एक, इतना एक इतना मुल्क बन सकता है अल्लाह ताला ने तभी सब कुछ दिया लेकिन इसको मैनेज बहुत गलत किया जा रहा है पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर खत्म हो चुका है पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन आइन खत्म हो चुका है उसको कूड़े के कूड़ेदान दान में तब्दील किया आइन को और इस बार चोरों का राज है तो बहुत ज्यादा दुख होता है कि हम कैसे हम चुप करके बैठ जाएं और पाकिस्तान के साथ इतना गलत होने दें और रूल रूल ऑफ लॉ इज एवरीथिंग रूल ऑफ लॉ इज एवरीथिंग आपके पास जब जस्टिस है इंसाफ है तो आप सरवाइव कर सकती हैं उसके बगैर मुल्क नहीं चला करते और यही हम यहाँ बताने की कोशिश कर रहे हैं समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ को स्टैब्लिश करना होगा पाकिस्तान का आइन को इस, आ, पा, आ, जो पामाल किया जा रहा है उसको वापस री इंस्टेट करना होगा जो आवाम जो जमहूरियत जिसका जिसको हम कहते हैं हम जमूरी मुल्क है वो हमें जमूरियत इस वक्त कहीं नजर नहीं आ रही जो सत्रह सीटें सत्रह सीटें जीतने वाले हैं वो नेशनल असेंबली में बैठे हैं और जो मेजोरिटी एक सौ अस्सी से ज्यादा सीटें जीतने वाले हैं वो जेल की कोठड़ियों में बंद है जी जी बिल्कुल ये, ये तो इम्पोर्टेंट तो हाँ तो मतलब कि ये इतना बड़ा मतलब कि हम कैसे आंखें बंद हम, हम कैसे हमें चुप करवा सकते हैं आप आपकी वॉइस है ना ये जो आप बातें कर रही हैं ये जरूरी है इन ईवानों तक पहुंचाना जहां पर आप खड़े हैं बिकॉज या ऑथेंटिसिटी है ना इसमें ऑथेंटिसिटी है सो so, इन लोगों में तो है ना रूल ऑफ लॉ तो शुड नॉट हमारे पाकिस्तान को भी देखें कि वर्स गोइंग ऑन लेटेस्ट डेवलपमेंट्स जो अभी दुनिया में पिछले 24 घंटे में हुए हैं जिस तरह से ये इस सब, इस सब, इस सब इंटरकनेक्टेड है देखिए पाकिस्तान को हम अलग थलग नहीं दे सकते देख सकते अभी जो पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है जो ईरान के ऊपर हमला हुआ अटैक हुआ खुदाना पासा ईरान के बाद हमारा नंबर है बिल्कुल सिर्फ हमारा नंबर है हमारा नंबर है और, और अगर बस... इन्होंने होश के नाखू ना, ना लिए अगर इन्होंने पाकिस्तान को आ, अभी पाकिस्तान में जमहूलियत को रिस्टैब्लिश ना किया और जमहूर की आवाज जो है जो चाहे जो भी जिस जिस पार्टी ने भी इलेक्शन जीते हैं जिसको आवाम ने मुंतर किया है अगर उसको इन्होंने री इंस्टेट ना किया तो यहाँ बहुत ज्यादा इंतजार मुन खराबा और बहुत गलत चीजें होंगी जिससे नुकसान मैं कहती हूँ हर इदारे को ही होना है जब पाकिस्तान नहीं होगा तो आप किसके ऊपर हुकूमत करेंगे जब पाकिस्तान नहीं होगा तो आप कहा अपनी अयाशियात अल्ले तलल्ले कहा करेंगे इस पाकिस्तान जो जो आपका आशियाना है जो आपका घोसला है जो आपका घर है जब उस, जब उसको याद आप लगा रहे हैं आप आप ऐसे अनजान बन कर रहे हैं क्या आपका इरादे क्या है क्या आप घर को आग लगा के आप भाग जाएंगे हाँ। क्या आप अपने घर को इस तरह झुलस के आग में और आप दूसरे मुल्कों में जाके अब ये नहीं होने वाला हाँ। और इस वक्त इस वक्त इस वक्त ऐसे लीडर की बहुत जरूरत है हमारे मुल्क को जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी हो जिसके पीछे अवाम भी चले और दुनिया भी चले जिसकी कोई बात सुने तो इस, इस वक्त तो इमरान खान का बाहर निकलना बहुत जरूरी है स्पेशली एट दिस टाइम जी आपका जी, नाम क्या जी. है आपका नाम क्या है जी आ, मेरा नाम जहरा जाहरा फिर आप अपना अपना ये सुनिएगा हर पे सदाकत के ऊपर आपका ये आएगा जो आपने बोला है जी जरूर इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी जी जरूर आप तो फॉलो भी करूँ इंशाल्लाह जरूर जी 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 हर पे हर पे सदाकत हर पे सदाकत हम इमरान खान के फॉलोअर हैं और ये नजर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया नजर भाई का की इन्होंने देखिए शामिल किया जी बहुत अच्छा लगा मैं ढूंढ रही हूँ आपको व्यू दिखाती रहती हूँ जी ए... देखे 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 दे। जी क्राउड इज गेटिंग बिगर आई नोटिस लोगों ने लिखा हुआ है गोली क्यों चलाई देखे ना कितना जुल्म है अपने ही लोगों के ऊपर गोलियाँ चलानी जी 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 और, भी। और अब काफी ज्यादा क्राउड आते जा रहे हैं जैसे जी, जैसे जी।, जी।, तो है, मतलब, जी जी है माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत पाकिस्तानी यही तो स्ट्रेंथ है मतलब इमरान खान की इमरान खान की यही स्ट्रेंथ है, तो है। पाकिस्तान है ना जी इमरान खान तो पाकिस्तान है आ, दिल्कुल, हमारी दिल्कुल। आजादी का जी हमारी नजरिया या आजादी को वो बस लीड कर रहे असल तो हम लोग चाहते हैं ना ये ही सबसे पहले गोली खाई इस पाकिस्तान के लिए पाकिस्तानी अवाम के लिए के लिए जेल, जेल में हैं पाकिस्तान की जी इतनी गर्मी में अंदर देखें पंखा बंद करके बिठाया जाता है इमरान खान को किसके लिए वो तो आराम से बैठे बाहर बिल्कुल और खान ने, खान के अंदर वो स्ट्रेंथ है कि इन्होंने पूरे मुल्क के हर सूबे को हर कौम को हर जबान को उन्होंने यकजा किया उन्हें यूनाइट किया पाकिस्तान के अंदर जो यूनिटी लैक करती थी ये जी, जी, खान साहब ने सबको एक झंडे के तले के साथ जोड़ के। जी और मैं कहती हूँ मैं तो ये कहती हूँ अली जिना से बड़े लीडर खान साहब है बिल्कुल सही तो, है क्योंकि प्रैक्टिकली अगर देखा जाए जितनी मुश्किलें इमरान खान ने झेली है उसका मैं मेरा ख्याल है उसके बराबर भी काज आजम ने नहीं देखी थी और ना झेली थी और ना उन्होंने झेल का इमरान खान की बहनों को भी मिला मिलने नहीं दिया जाता और वो जाए पंखे बंद कर देते हैं और वो लीडर जो इस मुल्क का इस कौम का के नस्लों की बेहतरी चाहता है बिल्कुल बिल्कुल जी ये तो और और लोग भी मेरे ख्याल से भी आए हुए हैं आप कहाँ से आई हैं मैं आई एम लोकल आई एम लोकली सो आई आई लिव लाइक अबाउट फोर्टी मिनट्स अवे फ्रॉम डीसी अच्छा अच्छा तो में, में मतलब कि हम जो वाशिंगटन डीसी के इधर जो पाकिस्तानी रहते हैं हमारा आना तो बनता था इमरान खान के वो ये दे दे देखे दे चोर चोर शबेरी तो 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 <laughs> आपको अच्छे अच्छे पोस्टर हम दिखाते हैं जी जी गोली क्या चलाई ये देखे ये हमारी कौन देखे मैम आप लोगों को राजितर शोइंग पोस्टर्स बहुत अच्छा रिलीज इमरान खान फ्री इमरान खान